अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, अल हुसैनी दवाखाना में हकीम साजिद महमूद आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, मौसम तब्दील हो रहा है तो आजकल अक्सर लोगों को खांसी का मसला बन जाता है। अगर आपको खांसी है और साथ बलगम आती है, केरे की शिकायत है या सर्दी लगने की वजह से सीने में दर्द है, कोई भी खट्टी या ठंडी चीज खाने से गला खराब हो जाता है, सर्दी की वजह से नाक बंद हो जाता है, इसके अलावा सांस की नालियों में बलगम जम चुकी है, इसको मुस्तकिल तौर पर खारिज करने के लिए आज मैं बहुत ही कामयाब और मुजर्रब तरीन नुस्खा लेकर आया हूँ, जिसके बेशुमार फायदे हैं। बाज़ दफ़ा हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में इन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इसके सही इस्तेमाल का हमको पता नहीं होता कि इसके क्या फ़ायदे हैं, इसको किस तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो हम इससे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। आज मैं जो नुस्खा आपको बताऊंगा, जो चीज़ें बताऊंगा, वो आपको आसानी से मिल जाएंगी, इसका किसी किस्म का भी कोई नुकसान नहीं है। आप ये खांसी की दवाई बच्चों को भी इस्तेमाल करा सकते हैं, और बच्चे बेशक छोटे हों, बड़े हों या बूढ़े अफराद हों, उन लोगों के लिए भी ये बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है, क्योंकि सर्दी की वजह से अक्सर छोटे बच्चों को और बूढ़ों को खांसी का मसला बना रहता है और सांस में भी प्रॉब्लम होती है, और क्योंकि बलगम सांस की नालियों में जमी होती है, जिसकी वजह से सांस लेने में भी दुश्वारी पेश आती है। नाजरीन, आज मैं आपको खांसी के लिए एक ऐसा कावा बताने जा रहा हूँ जिसके इस्तेमाल से इंशाअल्लाह ताला पुरानी से पुरानी खांसी दूर होगी और दोबारा मसला भी नहीं बनेगा। ये खास तौर पर सर्दियों में हर घर की ज़रूरत है, हर अफराद की ज़रूरत है, क्योंकि मौसम की तब्दीली की वजह से हर घर में बच्चों को और बूढ़ों को, बाज़ दफ़ा नौजवान को भी इसका मसला बना रहता है। नुस्खा नोट फरमा लें। गुलबनफ्शा 6 माशा, लसूड़ियाँ 11 अदद, अनाब 7 दाने, मलट्ठी आपने लेनी है, तकरीबन छोटी उंगली के बराबर मलट्ठी लेनी है। आपने इन तमाम चीज़ों को रात को पानी में भिगोकर रख लेना है और सुबह उठकर आपने इसका कावा बनाकर इस्तेमाल करना है। सुबह शाम आप ये कावा इस्तेमाल करें। अगर बच्चों को ये दवाई इस्तेमाल करवानी हो तो बच्चों को इसकी मकदार कम इस्तेमाल करवाएं। मिसाल के तौर पर छोटे बच्चे हैं, 1 साल के बच्चे, 1 साल की उम्र के बच्चों को आप 1 से 1.5 चम्मच इस्तेमाल करवा सकते हैं। ये जो नुस्खा मैंने आपको बताया है, ये एक खुराक है। आपने इसके हिसाब से हफ्ते की या 10 दिन की खुराकें ले लेनी है और इस्तेमाल करनी है। इंशाअल्लाह ताला खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, और जो सांस की प्रॉब्लम है सर्दी की वजह से, बलगम के जमाव की वजह से, वो भी इंशाअल्लाह ताला ख़त्म हो जाएगी। और जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, ताकि दूसरे लोग भी इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। कोई भी दवाई तैयारशुदा मंगवानी हो तो मेरा व्हाट्सएप नंबर नोट फरमा लें, 03216405 606। शुक्रिया।